सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज मैं गिफ्ट्स की अनबॉक्सिंग करने वाली। सो आज मैं अपने भाई के साथ हूँ। वो मुझे याद है आपको, मैं नूडल्स चैलेंज में मेरी वीडियो आई थी। सो जिसमें वो जीत गया था और उसे 1000 रुपीज़ मिल गए थे। तो मैं उसमें बहुत सैड हुई थी क्योंकि मैंने अपने 1000 रुपीज़ पॉकेट मनी से उसे दे दिए थे। सो अब मेरी मम्मा पापा ने मुझे अच्छे ग्रेड्स पे, मॉम डैड ने मुझे अच्छे ग्रेड्स पे गिफ्ट दिए हैं। तो मैं आज उनको आपके सामने अपने भाई के साथ अनबॉक्सिंग करूँगी। तो सबसे पहले मैं इसको देखती हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। जैसे इसमें क्या होना चाहिए बताओ, पता नहीं इसमें क्या होगा। सो हाँ, तो अभी हम इसे खोलते हैं। सो अभी मैं इसकी है हमारा गिफ्ट। तो अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग करती हूँ। सही से काटना, मुझे शीट में इसकी नहीं आई। अभी मैं यहाँ से खोल रही हूँ। और नीचे ये जो चीज़ है ना, ये भी कोई गिफ्ट ही लगता है मुझे तो, क्योंकि इसने मम्मा ने इसके साथ ही दिया था हमें जब ड्राई थी। तो ये क्या है? ये कोई बैंगल है? ये तो बैंगल, मैं भी यही समझ रही। नहीं, ये तो मेरे हाथ में भी तो पूरा नहीं आता। फिर किस काम पे? चलो रखो, इसे अभी साइड पे रख देते हैं, बाद में आएगा। ये क्या गिफ्ट है? इसमें क्या हो सकता है? इसमें लिखा है ज्वेलरी है। इसमें लगता है मेरे काम का है या फिर आशिर के काम का है। तो रुक जाए, अभी मैं खोल देती हूँ। तो मैं यहाँ से खोलती। तो मुझे ये भी कुछ अच्छा लग रहा है, शायद मेरी टाइप की चीज़ हो या फिर आशिर की टाइप की चीज़ हो। लगता है, मुझे लग रहा है ये लड़कियों की टाइप की चीज़ होगी शायद। वैसे अगर इसमें ज्वेलरी भी ठीक है। ये क्या है? 500 क्यों लिखा हुआ है? ये क्या लिखा हुआ है? 580 लिखा हुआ है ना? नहीं 550, पता नहीं कुछ ऐसा। तो मैं भी खोलती हूँ, मुझे लग रहा है इसमें कुछ तो ऐसा होगा जो मेरे टाइप का होगा। चलो रॉक पेपर सीजर करते हैं। रॉक पेपर सीजर, रॉक पेपर सीजर शू। ये नहीं होता, ये नहीं होता। ठीक है। रॉक पेपर सीजर शू, रॉक पेपर सीजर शू। मैं जीत गई। तुम्हारी तभी मैं खोलती हूँ। शायद मेरी टाइप, शायद मेरे भाई की टाइप की हो, वैसे मुझे नहीं पता। देखते हैं किसकी टाइप। 3, 2, 1। ये तो खोल ही नहीं रहा। नहीं खोल। खोलो, ऐसे खोलो, खींचो। देखो डब्बा ऐसा है किस्म का। खोलो ऐसे, खींचो। हाँ खींचो। 1, 2 मैं खोल के देखूँ। हाँ ये रहा। यहाँ कुछ लगा हुआ है, टेप लगी हुई है। मॉम डैड ने भी इतनी ज़्यादा इस पर वो की है। अभी देखते हैं। 3, तुम भी खोलो। 1, 3, 2, 1 गो। ये क्या है? क्या है? ये क्या है? ये क्या है? ये तो मुझे कुछ और ही लग रहा है। व्हाट्स दिस? ये रेड कलर का पता नहीं क्या है। ये मुझे इस पे कुछ शक हो रहा है कि ये मुझे चेस है। चेस लगता है मुझे भी। चेस तो हाँ, चेस लग रही है, बड़ी वाली। चलो इसको और साइड में। सबसे ग्रैंड चीज की अनबॉक्सिंग मुझे ये लग रहा है ये कुछ बैंगल टाइप है शायद, कुछ भी। चलो। तो अभी हम दूसरी चीज़ की अनबॉक्सिंग करते हैं। रुक जाए। सो गाइस, बहुत मेहनत से खोला था क्योंकि एकदम टेपें लगी हुई, इतनी टेप लगी। अभी हम खोलते हैं। हाँ, ये क्या है? ये तो कैरम है। अब देखें। अच्छा, ये वाह, कितना प्यारा है कैरम, और ये बहुत बड़ा है। अब देखें ये कैरम कितना बड़ा है। वाह, थैंक यू मम्मा पापा, आपने मुझे इतना प्यारा दिया। ये मेरी मामा ने मुझे दिया, मेरे बाबा ने भी दिया। ये कितनी ज़्यादा, कितना प्यारा है। इसको हम कल खेलेंगे। कल की वीडियो में हो सकता है कल ना आए, अगर आ गई कल या किसी और दिन आएगी इंशाल्लाह ज़रूर। तो उसमें हम खेल के भी थोड़ा सा दिखाएंगे। तो अभी हम चैलेंज करते हैं। सो क्या चैलेंज ये है ना आशिर, कि ना हमने इसे ऐसे जल्दी नीचे से एक ठहराना है। ओके। अच्छा, मुझे समझ आ। सो गाइस, मुझे समझ आ गई बैंगल इसमें किस काम का। देखिए ये इस काम का। देखिए अब मेरी यहाँ पे पड़ी है ना, तो मैं इसको यहाँ से करूँगा तो इससे आगे जाएगा। ये बैंगल इस काम का है। मैं समझा इसको पहनने वाला है, बिना का काम का है। हाथ हटाओ, देखना मेरा चैलेंज देखना। ओ नहीं, अब इसको वापस डाल देते हैं। कल अभी मैं एक वीडियो दे देखें आप चैलेंज। ये देखें। ओ नहीं। सो गाइस, कल इसकी वीडियो आएगी और इतना प्यारा गिफ्ट। थैंक यू मॉम डैड। अल्लाह हाफिज़ गाइस।